स्वागत है आप सबका निम्बीज़ किचन में। आज मैं काढ़ा बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस काढ़े से कफ और कोल्ड में भी आराम मिलता है, साथ ही इम्यूनिटी बढ़ाने में भी ये हमारी हेल्प करता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 1 गिलास पानी लिया है, जिसके लिए मैं लगभग आधा इंच अदरक लूँगी, जिसे छील कर हम घिस लेंगे। 1 चम्मच सौंफ लेंगे, 1 चम्मच गुड़, 1 अंजीर, थोड़ी सी मुलैठी, आधा जायफल लेंगे, 7-8 काली मिर्च लेंगे और 7-8 हम तुलसी के पत्ते लेंगे। सबसे पहले हम सौंफ, जायफल, मुलैठी और काली मिर्च को दरदरा कूट लेते हैं। अब मैं पानी बॉईल करने के लिए रख देती हूँ। पानी में हम सारे मसाले ऐड करेंगे। पहले मैं कुटे हुए मसाले डाल देती हूँ। अब हम तुलसी पत्ता डालेंगे। अब इसमें अंजीर, अदरक और गुड़ भी ऐड कर देते हैं और इसे हम पहले 5 से 7 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। फिर हम लो फ्लेम पर इसे लगभग आधा होने तक पकने के लिए रख देते हैं। जब काढ़ा बनकर तैयार हो जाता है तो हम इसे छान लेते हैं और जो भी मसाला बचता है आप चाहें तो उसमें दूध डालकर चाय बनाकर भी पी सकते हैं। मैं इसे बॉईल करने के लिए रख देती हूँ। लगभग 10 मिनट में ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा। मुझे इसे रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं और काढ़ा भी लगभग बनकर तैयार है। ये आधा हो चुका है। अब मैं इसे छान लेती हूँ।